थी आधी रात अंधेरी, तम की घनता थी छाई, कमलों की आंखों से भी कुछ देता था न दिखाई। पर्वत पर घोर विजन में नीरवता का शासन था, गिरी अरावली सोया सोया तमसा व्रत वन था। धीरे से तरु के पल्लव गिरते थे भू पर आकर, नीड़ों में खग सोए थे संध्या को गान सुनाकर। नाहर अपनी मानों में मृगवन लतिका झुरमुट में, द्रगमूंद सुमन सोए थे पंखुड़ियों के संपुट में। गाकर मधुगीत मनोहर मधुमाखी मत छातों पर सोई थी, बाल तितलियां मुकुलित नवजल जातों पर, तिमरा लिंगन से छाया थी एकाकार निशा पर। सोई थी नियत चल पर ओढ़े घनतम की चादर, आंखों के अंदर पुतली पुतली में तिल की रेखा। उसने भी उस रजनी में कोमल तारों को देखा, वे नभ पर कांप रहे थे, था शीत कोप कंगलों में। सूरज भयंक सोए थे अपने अपने बंगलों में। निशी अंधियाली में निद्रित मारुत रुक रुक चलता था, अंबर था तुहिन बरसता, पर्वत हिमसा गलता था। हेमंत शिशिर का शासन लंबी थी रात, विरह से संयोग सदस लगवासा, दिनकर की छवि हिमकर सी। निर्धन के फटे पुराने पटके छिद्रों से आकर सदस हवा लगती थी, पाषाण हृदय दहलाकर लगती चंदन सी शीतल, पावक की जलती ज्वारा। चाड़व भी कांप रहा था पहने तुषार की माला। जग अधर निकल हिलते थे चल दल के दल से, थर थर ओसों के मिस नर्द से बहते थे आंसू झरझर। यव की कोमल बालों पर, मटरों की मृदु फलियों पर, नभ के आंसू बिखरे थे तीसी की नव कलियों पर। घन हरित चने के पौधे जिनमें कुछ लहुरे जेठे, बिक गए ओस के जल से सरसों के पीत मुरेटे। वह शीतकाल की रजनी कितनी भयदायक होगी, पर उसमें भी करता था तप एक वियोगी योगी। वह नीरव निशीथनी में जिसमें दुनिया थी सोई, निर्झर की करुणा कहानी बैठा सुनता था कोई। उस निर्झर के तट पर ही रांगड़ा की दीन कुटी थी, वह कोने में बैठा था कुछ भंकिम सी प्रकटी थी। वह कभी कथा झरने की सुनता था कान लगाकर, वह कभी शेर उठता था मारुत के झोंके खाकर। निहार भारत मंथन निर्झर से सीकर लेकर, जब कभी हवा चलती थी पर्वत को पीड़ा देकर, तब वह कथरी के भीतर आहें भरता था सोकर। वह कभी यद जननी की करता था पागल होकर। वह कहता था वैरी ने मेरे गढ़ पर गढ़ जीते, वह कहता रोकर माँ की सेवा के अब दिन बीते। यद्यपि जनता के उर में मेरा ही अनुशासन है, पर इंच बिंच भरभू पेर अरिका चलता शासन है। 2-4 दिवस पर रोटी खाने को आगे आई, केवल सूरत भर देखी फिर भगकर जान बचाई। अब वन वन के फिरने के दिन मेरी रजनी जगने की, क्षण आंखों के लगते ही आई नौबत भगने की। मैं बुझा रहा हूँ शिशु को कह कह कर समर कहानी, बुध बुध कुछ पका रही है हाँ सिसक सिसक कर रानी। आंसू जल पहुँच रही है चिरकृत पुराने पट से, पानी पनिहारिन पल के भरती अंतर वनघट से। तब तक चमकी वैरी इसमें भगकर छिपा अनाड़ी, कांटों के पथ से भागी हाँ वे मेरी सुकुमारी। तण घास पात का भोजन रह गया वहीं पकता ही, मैं झुरमुट के छिद्रों से रह गया उसे तकता ही। चलते चलते थकने पर बैठा तर की छाया में, क्षण भर ठहरी सुख आकर मेरी जर्जर काया में। जलहीन रो पड़ी रानी बच्चों को त्रसित रुलाकर, कुश कंटक की सैया पर वह सोई उन्हें सुलाकर। तब तक अरिके आने की आहट कानों में आई, बच्चों ने आंखें खोली कह कह कर माई माई। रोके भय से शिशुमुख को वलकल से बांध भगे हम, गहवर में छिपकर रोने रानी के साथ लगे हम। वह दिन न अभी भूला है भूला न अभी गहवर है, सम्मुख दिखलाई देता वह आंखों का झज्जर है। जब सहन न होता उड़ता लेकर तलवार अकेला, रानी कहती ना अभी है संगर करने की बेला। तब भी न तनिक रुकता तो बच्चे रोने लगते हैं, खाने को दो कह कहकर व्याकुल होने लगते हैं। मेरे निर्बल हाथों से तलवार तुरंत गिरती है, इन आंखों की सरिता में पुतली मछली तिरती है। हाँ जुदा दशा से व्याकुल मेरा यह दुर्बल तन है, इसको कहते जीवन क्या यही जीवन जीवन है। अब जननी के हित मुझको मेवाड़ छोड़ना होगा, कुछ दिन तक माँ से नाता हाँ विवश तोड़ना होगा। अब दूर विजन में रहकर राणा कुछ कर सकता है, जिसकी गोदी में खेला उसका ऋण भर सकता है। यह कहकर उसने निस में अपना परिवार गले लगाया, आंखों में आंसू भरकर क्षण उनको गले लगाया। बोला तुम लोग यहीं से माँ का अभिवादन कर लो, अपने अपने अंतर में जननी की सेवा भर लो। चल दो क्षण देर न करो मत, अब समय ना है रोने को, मेवाड़ न दे सकता है तिल भर भूमि सोने को। चल किसी विजन कोने में अब शेष बिता दो जीवन, इस दुखद भयावह ज्वर की यह हो रही दवा सजीवन। सुन व्यथा कथा रानी ने आंचल का कोना धरकर कर लिया मुँह का अभिवादन, आंखों में पानी भरकर हाँ काँप उठा रानी के गितन पटका धागा धागा। कुछ मौन जब गाँव से अंचल पसार कर मांगा, बच्चों ने भी रो रो कर की विनय वंदना माँ की। पत्थर भी पिघल रहा वह देख देख कर झांकी। राणा ने मुकुट नहाया चलने की हुई तैयारी, पत्नी शिशु लेकर आगे पीछे पतिबल कलधारी। तत्काल किसी के पद का खुरखुर रव दिया सुनाई, कुछ मिली मनुज की आहट फिर जय जय की ध्वनि आई।
राणा की जय, राणा की जय, जय राणा की जय हो प्रताप की जय हो, राणा की सदा विजय हो। वह ठहर गया, रानी से बोला, मैं क्या हूँ सोता, मैं स्वप्न देखता हूँ या भ्रम से ही व्याकुल होता। तुम भी सुनती या मैं ही सुत मधुर नाद सुनता हूँ, जय जय की मंत्र ध्वनि मैं मुक्तिवाद सुनता हूँ। तब तक भामा ने फेंकी अपने हाथों की लगती, मेरे शिशु कह राणा के पैरों पर रखती त्रिकुटी। आंसू से पद को धोकर धीमे धीमे वह बोला, या मेरी सेवा कहकर थैलों के मुंह को खोला। खन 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 मन रुद्रा की मुक्ता की राशि लगा दी, रत्नों की ध्वनि से वन की नीरवता सकल भगा दी। एकत्र करो इस धन से तुम सेना वेतन भोगी, तुम एक बार फिर जूझो विजय तुम्हारी होगी। कारागृह में बंदी मानित करती याद तुम्हें है, या तुम मुक्त करो जननी को, यह आशीर्वाद तुम्हें है। वह निर्बल वृद्ध तपस्वी लग गया हाँफने, कहकर गिर पड़ी लार अवनी पर, हाँ उसके मुख से बहकर। वह कह न सका कुछ आगे, सब भूल गया आने पर। कट जान थाम कर बैठा वह भू पर थक जाने पर। राणा ने गले लगाया कायरता दो लेने पर, फिर विदा किया भामा को घुल घुल कर रो लेने पर। खुल गए कमल कोसों के कारागृह के दरवाजे, उससे बंदी अली निकले संगर के बाजे बाजे। उषा ने राणा कैसे सोने का ताज सजाया, उठकर मेवाड़ विजय का खक्कुल ने गाना गाया। कोमल कोमल पत्तों में फूलों को हंसते देखा, खिंच गई वीर के उर में आशा की पतली रेखा। उसको बल मिला हिमालय का जननी सेवा, अनुरक्त मिली वर मिला उसे प्रलयंकर का, उसको चंडी की शक्ति मिली। सूरज का उसको तेज मिला ना हर समान, वह तरज उठा पर्वत पर झंडा फहरा कर, सावन घनसा वह गरज उठा। तलवार निकाली चमकाई अंबर में फेरी, घूम घूम फिर रखे म्यान में चम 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 चम, खरदार दुधारी चोम चोम।